कैसे चलता है? आप बताओ। कहाँ जा रहे हो ट्रैक्टर से बाबू? ट्रैक्टर से कहाँ जा रहे हो? वो गया। ड्राइवर। कौन? ड्राइवर। ड्राइवर कहाँ लेके जाता है बाबू? पीछे से पास। जेसीबी के पास। ट्रैक्टर क्या करता है? और मिट्टी भी ले जाता है। अच्छा। कौन सा कलर है? देख। कौन सा कलर है? बच्चे आप भी आ जाओ। चिप्पे बैठो दी। कौन सी डंडा पे बैठो? आओगे विराज? मोची को हाँ। आ जाए? हाँ। आ जाओ। बाबू कहाँ जा रहे हो ट्रैक्टर से? बाबू कहाँ जा रहे हो ट्रैक्टर से? पीछे के पास वो मिट्टी भरेगा। अच्छा, मिट्टी लेके कहाँ डालोगे? कहाँ गिराओगे? घर पे। अच्छा। अभी मोची पे बैठी। फट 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 फट। कौन बोलता है ऐसे? तितल। कैसे बोलता है बाबू? फट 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 फट। यही